कानपुर से इस वक्त की बड़ी और सनसनीखेज खबर। शिवराजपुर थाना क्षेत्र में उस समय हड़कंप मच गया जब नेवादा टोल प्लाजा पर जानवरों की खाल से लदी एक पिकअप को पुलिस ने पकड़ लिया। पश्चिमी जोन की शिवराजपुर पुलिस ने तत्काल कार्रवाई करते हुए पिकअप को रोका और 2 लोगों को हिरासत में लिया। सूचना मिलते ही थाना प्रभारी अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचे और शांति व्यवस्था बनाए रखते हुए पिकअप को थाने ले जाया गया। मामले की गंभीरता को देखते हुए एसीपी और एडीसीपी कपिल देव सिंह भी शिवराजपुर थाने पहुंचे। हिरासत में लिए गए ड्राइवर का दावा है कि पिकअप में अन्य जानवरों की खाल लदी हुई है, जिसकी पुलिस द्वारा जांच और वैधानिक कार्रवाई जारी है। फिलहाल क्षेत्र में स्थिति पूरी तरह शांत बताई जा रही है। कानपुर नगर से ग्राउंड जीरो न्यूज के लिए रजत शर्मा की रिपोर्ट।